तुम्हें क्या हुआ? पॉटी करके आया, पेट अभी ठीक नहीं है। पॉटी करके आया? मैंने इतना ये नहीं कर दो, छेद कर दो। पॉटी करके आया, फिर भी तुम्हारे को बात यहीं पे करना है सारा। हरा हो गया, देखो सोफा हरा हो गया। हाँ। वाह। Are you serious? इधर क्यों कर रहे हो यार? अगर करनी है तो उधर कर यार। टीनू क्या हरकत है? क्या हो गया? उधर मुंह करके बता। उधर मुंह नहीं, मुंह इस तरफ। क्या मुंह मेरी तरफ, पिछवाड़ी अपनी उधर। तो वही तो किया था, मुंह तेरी तरफ। टीनू मुंह मेरी तरफ, इधर की तरफ। प्लीज यार मत करो। तुम पागल हो क्या बिल्कुल? तो भी पागल है क्या? गंदा आदमी। तो भी इस पे किसका जोर है? राशि वो क्या है? निकल जाते हैं कभी कभी। सॉरी, मैं पास हो रहा था, निकल गई। शिट, राशि बहुत छी। राशि ऐसे नाटक मत कर। बदबू भी बदबू भी नहीं। ना जी, तुम्हारे फिल्टर लगे हुए हैं यहाँ पे। अच्छी बदबू नहीं है। राशि कोई बदबू नहीं आ रही है। मैं सिर्फ गमला देखने जा रहा था। तेरे वहां से तुम बाथरूम से होकर गए हो राइट? हाँ। एक मिनट मैं टीवी बंद करूं, तुम्हारे पहले ये मजाक झेल लूं कि तुम्हारी जो मस्करी चल रही है। सेंटर में बच्चे नहीं होते जो छोटे छोटे निक्के निक्के से बच्चे, कि अगर कोई कुछ कहीं खुश हो रहा हो, नहीं कोने में जाके सामान तोड़ देंगे, कि नहीं पूरे घर बार की निगाहें उन्हीं पे हो। पागल है क्या? तो तुम्हारी हरकतें वही है। बाथरूम से आए तो हक के नहीं आए थे सारा, उसके बाद यहाँ पे भी करना है। क्या हम तो ना पागल है? यहाँ पे पॉटी करो। तेरी सच्ची तो इतनी गंदी है, वो नहीं होती गीली गीली से राशि कोई बदबू नहीं आ रही है। बदबू नहीं। हाँ। बदबू की रूम पड़ा है, अच्छा, तभी खिड़की खुली हुई है, इसके अंदर एसी चल रहा है। वाह। बात है कितनी गंदी सी लग रही है, अभी ना पैंट में निकल गई है सारी। तू तो कभी राशि नेचुरल है, चुप हो जा, दिमाग मत खराब कर। ये नेचुरल एक का दुक्का मार दो, इतनी लंबी लंबी चलते चलते मार रहे हो। तू भी तो मारती है। इतनी गंदी है, पता? अच्छा बस अब ऐसे चल रहे थे, लगा नाटक मत कर, चुप बस। मेरे को कोई एक्सप्लेनेशन नहीं चाहिए तेरा। एक्सप्लेनेशन बकवास मत करो। अरे यार मोहित जाके अच्छा, बाथरूम तो- में जाओ। नहीं, अच्छा, नहीं अच्छा। यार, पता है, मजाक हो गया। अब नहीं करूंगा, ठीक है, पापा। तब से हंस- पहले भी थारे मारे बीच में इस मुद्दे को लेके बहुत कहासुनी हो चुकी है। अच्छा प्लीज अपने पक्का पक्का। अच्छा थोड़ी सी कमर दबा दे प्लीज, प्लीज थोड़ी। प्लीज बहुत आराम हो गया, थोड़ी सी पराठे बनाए प्लीज। थोड़ी सी कमर, थोड़ी सी कमर दबा दे। बहुत हंसी हो रही है। थोड़ी सी कमर बस। सॉरी। ये हम नहीं, मैं नहीं राशि मेरी नहीं, ये हरकतें मत कर। नहीं, देखो एक बात बोलो, मजाक मजाक की जगह सही लगता है, अब ये कुछ ज्यादा हो रहा है। अरे यार मैं नहीं कर रही हूँ। पूरी नेकर तुम्हारी नीली से ना इसके रंग उड़ जाने हैं, जो तुम कर रहे हो ना यहाँ पे। अच्छा ना राशि प्रदूषण फैला नहीं रहे कर रहा, वो गलती से थोड़ी सी निकली थी। अच्छा कमर दबा दो, थोड़ी सी कमर दबा दो प्लीज। मेरे को तो डर लग रहा है कमर दबाने में और निकली। अच्छा नहीं निकलेगी, चल जल्दी आ। ध्यान से कहीं फिर से ना निकल जाए। फिर तुम्हारा पेट खराब है तू। राशि मैं सब तुम्हें आरुषि। प्रोवाइड करके बाथरूम चला नहीं पहले सब पक्का सब। राशि कमर दबा दे। You're better than this. Why do you let him treat you like this? यार ठीक से पैरों के ऊपर बैठ के करती थी ना। होय होय होय, कमर भी दबा रही है राशि। होय होय होय। क्या भूमिका बन रही है तुम्हारी? तो क्या हुआ? पिछवाड़ी उठ रही है। अरे कुछ नहीं उठ रहा राशि, फालतू का नाटक मत कर। अब तो करे भी नहीं है राशि मैंने। अरे सीरियस, अभी तो कुछ हुआ भी नहीं है। पक्का
हाँ सॉरी बिग बॉस, गैस निकल गया। ओए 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 वाह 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 ओए ओए शिट। अब निकाल निकाल तो निकाल देखो मैं निकाल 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 मैं फोन का तेरा कैमरा का निकाल राशि बहुत तेज मारा है यार। छी डायरी अब निकल ही गई है बिल्कुल ये पाद के साथ। चुदरा जेना क्लैप कर रही है, चुदरा जेना क्लैप कर रही है। ये शेड्यूल में कैमरा लगा रखा होगा ना, ये हटा दो, ये हटा देना, ये नहीं। और देखो बदबू भी आ रही थी ना बेवकूफ। यार वो ऑटोमेटिक होता है, फाड़ आए तो बदबू आएगी और यहाँ से हाथ। अच्छा ओए यार यार तो राशि सच्ची बदबू आ रही, तूने ये मजाक में सच्ची मार तो नहीं दी? राशि बहुत तेज थप्पड़ मारा है यार, बहुत तेज मार दिया है। मेरे को सच्ची बदबू आ रही है, कसम से बता रही राशि को इसलिए आ रही है, मैं तेरे को बताता हूँ रुक। मैं तेरे को सच बताऊं, बुरा तो नहीं मानेगी? नहीं। पक्का? हाँ। बदबू इसलिए आ रही है क्योंकि तू प्रॉपर्ली नहाती नहीं है साबुन लगा के, तुम्हें इसलिए। पिटना। नहीं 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 नहीं। अब दे देता है। ये याद है ना देखो? ये तो भाई यही रहेगा, तो है हाँ क्या? फोन, कौन सा? मतलब कैमरा। वो देख।